वेलकम टू बौर कप पीड़ी। चलो बुधिया बुधवार देखिबा। पूछुकी केते कासुचु सेतिकी कासे बौ ए कास काहेकी हुए। हौ आजी जानिबा कास काहेकी ओ किपरि हुए। कास हेउछि शरीरर प्रतिरक्षा प्रणाली जाहाकी आम श्वास नळी को सफा करिबारे सहाय्य करे। एहा दुई प्रकार ओदा ओ सुखिला माने वेट कफ और ड्राई कफ। कास साधारणतः थंडा हेले धुआं धूली भाइरस किंबा कौनसी एलर्जी कारणरू होइथाए। आमको थंडा होइथिबा समय रे आम श्वास नळी बा ट्रेकियारे कफ बा म्यूकस जमी जाइथाए। एहाको बाहर करिबा पई कास होइथाए। जेतेबेले आमे धूली बा धुआंर संस्पर्श रे आसु जदि कौनसी क्षतिकारक कणिका आम श्वास नळी रे पसी जाए बा एलर्जी परी विदेशी कणिका पसी जाए एहा कास साहाय्य रे बाहर को बाहरी आसे। तेणु कास विरक्तिकर हेले मध्य आम शरीर पाई हितकर। जेतेबेले श्वास नळी रे किछि अटकी जिबारु श्वास क्रिया रे असुविधा होइथाए सेतेबेले आमर मस्तिष्क कास प्रतिक्रिया को सक्रिय करिथाए ओ आमको कास हुए। प्रथमे आमे बहु परिमाणर वायु निश्वास आकार रे फुसफुस को नहीं थाउ। तापरे एपिग्लटिस आमर श्वास नळी को बंद करि दिए। छाती और पेटर मांसपेशी फुसफुस उपरे चाप पकाई थांती और ताकू संकुचित करि दियंती। श्वास नळी बंद थिबारु वायु बाहर को जाई पारे नाही और फुसफुस रे जमा होई वायुर एक चाप सृष्टि हुए। एही चाप अधिक होई गले एपिग्लटिस खोली जाए, भोकाल कॉर्ड प्रसारित हुए और फुसफुस रे जमा होइथिबा वायु 80 किलोमीटर प्रति घंटा बेगरे बाहर को आसे। एही ऊर्ध्व चाप वायु श्वास नळी रे थिबा कणिका को बाहर को नहीं आसे। भोकाल कॉर्ड प्रसारित हेबा जोगु शब्द सृष्टि हुए। एहाकू आमे कास बा कफ कहू। आमे तो पूरा बुझी गलु, आपण बुझिले कि नहीं आजिर प्रश्नर उत्तर दे जणातु। आजिर प्रश्न कौन प्रसारित हेले कासर शब्द सृष्टि हुए। सबु बुधवार बौर गप पेड़ी रे बुधिया बुधवार सीरीज देखंतु और बुधिया हुअंतु।